मोदी नगर मिल की वीडियो देख सकते हो। चैन कैसे चल रही है, गन्ना कैसे उठा है। ये बुआ जी का लड़का आ रहा परमप्रभ दास लेके इनके साथ आया हुआ था। आज में मोदी नगर मिल में गया है घूमने की सोच। बचपन को कांड देते क्या बुआ जी के लड़के का ट्रैक्टर परमप्रभ दास कैसे साफ सफाई से काम चल रहा है मोदी नगर मिल में। काफ़ी बड़ा कई हज़ार रुपये में वो हो जाए। काफ़ी बड़ा वीडियो अच्छी लगे लाइक और सब्सक्राइब करना, फुल वीडियो को देखना, कमेंट में बताना कैसा मिल रहा है, कैसी चैन है, कोई कमी लगे मिल में तो कुछ समाधान नहीं हो सकता। बताएगा कोई फायदा नहीं। कभी कोई भाई नो कहा मिल में या कमी जो है वह तो रहेगी, क्योंकि सबका अपना अपना दिमाग है। मिल के बारे में कोई सलाह ना दे, ना मेरी सुने ना सारी। रोले में से सब्जी दूसरी चैन पे है, तीसरी चैन ट्रक में से उतार रहा। 1 2 3 चैन है यहाँ पे, देख सकते हो कैसे चल रही है। काफ़ी बड़ा एरिया है, दिखाई नहीं देगा क्योंकि हम उड़ा रहे। परमप्रभ दास बहुत सुंदर ट्रैक्टर है, ये 99 मॉडल है, बिल्कुल ओरिजिनल टायर में काफ़ी ज़्यादा आगे जब आओगे ये सर उड़ाड़े गई। चैन कैसे चल रही, वीडियो बना रहे हैं भैया। अर्जुन 605 और 555 है। ले दिया इसका जो भाई यहाँ से काम कराया मिल में, मोदी नगर मिल में।
लेना कर लेना ही हैं? वो देखो ट्रैक्टर कितना साफ सुथरा है, कितना नीचा मॉडल होता है। वीडियो को फुल देखने के लिए धन्यवाद सभी किसान भाई, राम राम। और कमेंट में बताना मिल कैसा लगा, कुछ कमी लगी हो तो बताइए ना भाई, कोई नहीं सुनवाई कर रहा है, कभी कोई सलाह दे मिल के बारे में, क्यों भाई? तो भाई जो चल रहा चलन तो अपना घंटे तो जाओ और कुछ नहीं करा। ये मोदी अगर की वीडियो है, बहुत बढ़िया मिल चल रहा है भैया। रोज नगद पैसे दे रहे हैं, रोज नगद। उनमें ट्रॉली खाली करो और उनके पैसे ले जाओ। वो बता रहे बड़े भैया कि रोज नगद पैसे दे रहे, ट्रॉली खाली करो तुरंत कैश दिया जा रहा है जी। बिल्कुल कैश दिया जा रहा है भैया। यहाँ 2-3 मालिक ऐसे हो रहे हैं, राहुल चौधरी हैं, बागेश्वर मलिक हैं और निक्कू चौधरी हैं और सारे- भैया खम्मन सिंह हैं, हरिंदर सिंह हैं। सब पर्ची ले लो, पैसा ले जाओ पर्ची के रो पैसा ले जाओ साथ के साथ। साथ के साथ। इतना अच्छा मिल चल रहा, मील के रेट तो मिले ना, पर हाँ बोल दूंगे तो मिल ही जाके। वीडियो भाई लाल सा बटन दबा देख लो, बड़ा कर देख लो। हिंदी में गाँव सब किसान भाई देखे यार, सब पढ़े लिखे हैं। एक तो किसान भी फिर भी तो वो नहीं करते, लाइक करते हैं सब्सक्राइब सबको बताओ। वीडियो में कमी लगा कमेंट में बता देख लो, उनको बाद बढ़िया नहीं बनाता, जो भी कहना हो कह दे दिल खोल के। 500 देखिए भाई ना बुद्धि उड़ा दी मुझसे नहीं। चैन भी दिखा दूँ चलती नीचे कूद कर चला है चैन। चल चैन चला है भाई, देख कर 241 241 जो लाइट